नमस्कार। आज मैं अपनी चैनल पर चटपटे रोस्टेड आलू बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। रोस्टेड आलू बनाने के लिए हम 15 से 20 पीस छोटे छोटे आलू ले लेते हैं। आलूओं को धोकर हम प्रेशर कुकर में डाल लेते हैं। कुकर में 1 गिलास पानी डालकर इनको हाफ बॉईल कर लेते हैं। हाफ बॉइल्ड आलूओं को हम इस तरह से प्रेस कर करके एक प्लेट में रख लेते हैं। इस सभी आलूओं को प्रेस करने के बाद हम एक बाउल में डाल लेते हैं। बॉइल्ड आलू में ऊपर से डालने के लिए हम थोड़ी सी दही, थोड़ा राइस पाउडर, बेसन, थोड़ा ऑयल, लाल मिर्च, काला नमक, चाट मसाला और थोड़ा सूखा धनिया लेते हैं। अब इसमें हम हाफ स्पून ऑयल डालेंगे और 1 स्पून दही, उसमें थोड़ा सा राइस पाउडर और थोड़ा सा उसमें हम बेसन डालते हैं। इसमें 1 स्पून सॉल्ट, हाफ स्पून रेड चिली, 1 स्पून चाट मसाला डालेंगे और अब इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद हम 5 मिनट के लिए रख देते हैं। यदि आपको मसाला कम लगे तो थोड़ा थोड़ा और डाल लेते हैं। रोस्ट करने के लिए हम ओवन यूज करते हैं। यदि आपके पास ओवन नहीं है तो आप टोस्टर या नॉन स्टिक पैन में भी रोस्ट कर सकते हैं। अब हमने पोटैटोज को टोस्टर में सेट कर लिया है। कुछ मैंने फ्राई पैन में डालकर, ये फ्राई पैन में डालने के बाद हम इनको स्लो हीट पे रोस्ट कर लेते हैं और इनको हल्का सा कवर कर देते हैं। 5 मिनट के बाद हम इनको बदल देते हैं। ये हमारे चटपटे और रोस्टेड आलू तैयार हो गए हैं। ये स्नैक्स हम स्टार्टर की तरह यूज़ करते हैं और चाय के साथ भी हम एक डिश के रूप में यूज़ कर सकते हैं। यदि इनकी ड्रेसिंग कुट्टू और सिंघाड़े से करेंगे तो हम इनको व्रत में यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें।